तेज धूप में रामू अपने छोटे से खेत में अथक परिश्रम करता है। धरती उसके निरंतर प्रयासों के आगे झुकती है। शेरू हमेशा सतर्क उसके बगल में वफादारी से बैठता है, कीमती फसलों का एक मूक संरक्षक। रामू रुकता है। उसके चेहरे पर एक गर्म मुस्कान फैल जाती है, क्योंकि वह स्नेह से शेरू के सिर पर हाथ फेरता है। उनके बीच एक गहरा संबंध बहता है, एक मौन समझ जो बोले गए शब्दों से परे है। उनकी साझा मेहनत और शांत संगति में उनके स्थायी बंधन का एक प्रमाण शांत गांव की पृष्ठभूमि के खिलाफ अंकित है। रात के आवरण में एक भयंकर तूफान गांव पर अपना प्रकोप बरसाता है। पेड़ कांपते हैं और घर कांपते हैं। लगातार बारिश और गरजती हवा से हमला किया जाता है। रामू के विनम्र निवास के अंदर तूफान का क्रोध एक दूर की अशुभ गर्जना है। रामू और शेरू बेचैनी से तूफान के शांत होने का इंतजार कर रहे हैं। उनके चेहरे चिंता से भरे हुए हैं। हर हवा का झोंका उनके नाजुक आश्रय की सीमाओं का परीक्षण करता प्रतीत होता है। रात खिंचती चली जाती है। प्रकृति के क्रोध और मानवीय लचीलेपन के बीच एक अंतहीन लड़ाई। एक भयंकर तूफान रामू के घर पर हमला करता है। हवा एक शिकारी की तरह दहाड़ती है। हमले के तहत घर कराहता है और अचानक एक दीवार बहरे धमाके के साथ अंदर की ओर ढह जाती है। एक लालटेन गिरती है। उसकी लौ सूखी लकड़ी को चाटती है और आग लग जाती है, जो कमरे में नाचने वाली भद्दी छायाएं डालती है। मोटी धुएं की लपटें उठती हैं और भूखी लपटें अपने रास्ते में सब कुछ निगल जाती हैं, जो रात के आकाश को एक अशुभ चमक से रंग देती हैं। शेरू की घबराहट भरी भौंकना अराजकता को भेदती है। एक हताश अलार्म जो अंधेरे को चीरता है और रामू को उसकी नींद से जगाता है। अपने जले हुए घर की पृष्ठभूमि में रामू और शेरू गहरी तबाही में खड़े हैं। आंसू रामू के झुर्रियों भरे चेहरे पर बहते हैं, क्योंकि वह शेरू को कसकर गले लगाता है। कृतज्ञता दुहक पर हावी हो जाती है। शेरू, तुम मेरे फरिश्ते निकले बेटे, रामू फुसफुसाते हैं। उनकी आवाज भावना से भरी हुई है। शेरू बिना किसी डगमगाहट के वफादारी से जवाब देता है। रामू के चेहरे को चाटता है, जो सांत्वना और अनकहे समझ का इशारा है। घोर क्षति के सामने उनका बंधन राख के बीच आशा की किरण की तरह चमकता है।